हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और अमेजिंग वीडियो में। इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं पीसी बिल्ड जो कि होने वाला है 30K के आसपास। अगर आपका ही बजट 30,000 के आसपास है तो ये पीसी बिल्ड आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। इसमें आप खेल सकोगे बेसिक गेमिंग, एडिटिंग कर पाओगे और इसमें आप प्रोग्रामिंग कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो और ऑफिस वर्क कर सकते हो और काफ़ी कुछ कर सकते हो। हाँ गाइस, बी ऑनेस्ट अगर बोलूँ तो आप इसमें GT5 नहीं खेल पाओगे, बेसिक सेटिंग में भी नहीं खेल पाओगे, क्योंकि गाइस अगर आप 30K के पीसी में GT5 खेल पाते हैं ना तो हर एक गेमर अपना सपना अचीव कर लेता। हाँ गाइस, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इसमें GT5 नहीं खेल पाओगे, आप खेल पाओगे फ्यूचर में। इसे आप अपग्रेड करते हो तो आप इसे बेसिक सेटिंग में और हाई अल्ट्रा सेटिंग में खेल पाओगे। तो अब पीसी बिल्ड शुरू करते हैं। तो गाइस देखो, मेरी दो प्रॉब्लम है। एक तो मैं गाइस ज़्यादा बोलता हूँ और दूसरा मैं वीडियो में अटकता बहुत हूँ, क्योंकि गाइस अभी मैं बिगिनर्स हूँ इसीलिए मैं अटक रहा हूँ। बट गाइस थोड़े टाइम बाद अपन भी हो जाएंगे प्रो, क्योंकि तुम भाई लोग हमें सपोर्ट करोगे, मुझे पता है। तो गाइस अपने भाई को सपोर्ट कर देना बस, और कुछ नहीं। बाय। अरे अभी कहाँ जा रहे हो? अभी तो पूरा पीसी बिल्ड देखो गाइस। तो गाइस इस पीसी बिल्ड में मैं यूज़ करने वाला है इंटेल का कोर i3-1010F, जो कि इंटेल की तरफ से आने वाला बहुत अच्छा प्रोसेसर है। इसकी जो जनरेशन है वो 10th जनरेशन है। इसके अंदर आपको 4 कोर 8 थ्रेड देखने को मिल जाएंगे। इसके अंदर प्रोसेसर की बेसिक फ्रीक्वेंसी होने वाली है 3.6 गीगाहर्ट्ज और मैक्सिमम इसे आप ओवरक्लॉक करके ले जा सकते हो 4.3 गीगाहर्ट्ज। इसके अंदर आपको 6 MB की कैश मेमोरी मिलने वाली है। ये प्रोसेसर 128 GB तक रैम सपोर्ट कर सकता है गाइस। अगर आप अपने पीसी को 128 GB रैम तक तो शायद ले आओगे, बस ये प्रोसेसर सपोर्ट कर सकता है। DDR4 रैम को सपोर्ट करेगा। तो गाइस इस प्रोसेसर की सबसे बेकार बात ये होने वाली है, अगर आप आपके मदरबोर्ड में 3200 मेगाहर्ट्ज या उससे ज़्यादा मेगाहर्ट्ज की रैम लगाते हो, तब भी गाइस ये सिर्फ 2600 मेगाहर्ट्ज वाली फ्रिक्वेंसी भी वर्क करेगा। तो गाइस देखो, चीप है बट अच्छा प्रोसेसर होने वाला है ये। तो गाइस इस पीसी बिल्ड में हम यूज करने वाला हमारा MSI का H510MA Pro। गाइस इस मदरबोर्ड की सबसे अच्छी बात है ना, ये हमारे जितने भी इंटेल के 10th जनरेशन एंड 11th जनरेशन प्रोसेसर आते हैं, जिनकी सीरीज होती है LGA1200, इन सबको सपोर्ट करता है गाइस। इसके अंदर आपको NVMe स्लॉट मिल जाएगा, जिसमें आप NVMe का यूज़ कर सकते हो। उसके साथ में आप ग्राफिक कार्ड के लिए आपको PCI 40X16 आपको स्लॉट मिल जाता है। साथ में गाइस इसमें आपको HDMI पोर्ट मिल जाएगा, जिससे आप आपकी जो मॉनिटर को कनेक्ट कर पाओगे। अगर बात की इस मदरबोर्ड में आप रैम DDR4 यूज़ कर सकते हो और साथ में उस रैम की फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम होना चाहिए 3200 मेगाहर्ट्ज। बट गाइस मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि हमारा जो प्रोसेसर है वो 2600 मेगाहर्ट्ज की रैम को सपोर्ट करता है। बट गाइस अगर फ्यूचर में आप अगर अपग्रेड करते हो ना अपने CPU को, तो इसलिए हमने मदरबोर्ड भी अच्छा लिया है यहाँ पर। तो गाइस मैं आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में किसी प्रोडक्ट के बारे में नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि गाइस ये जो वीडियो है काफ़ी मैं छोटी बनाना चाहता हूँ। हाँ गाइस, बस फ्यूचर में हम बहुत अच्छे से डिटेल में बात करेंगे एक प्रोडक्ट के बारे में, क्योंकि गाइस ये बहुत ही चीप बजट के वाला हमारा जो बिल्ड है। इसमें 30K में आपको बहुत नॉर्मल सी जो थिंग मिलती है, बहुत चीप मिलती है। उनके बारे में बताना ज़्यादा मैं सोचता नहीं कि वो इतना अच्छे होंगे, इसलिए गाइस मैं उनके बारे में ज़्यादा बात नहीं कर रहा हूँ। तो गाइस बात करते हैं हमारे सबसे मेन कंपोनेंट के बारे में, जो कि होने वाला हमारा कैबिनेट। अगर कैबिनेट नहीं होगा तो हमारे पीसी को कहाँ रखेंगे? तो गाइस ये कैबिनेट आता है एंटेस का eSports ICE1130AG। तो गाइस ये मिड टावर रेंज हमारा केस होने वाला है। गाइस ये जो है कैबिनेट जो एकदम गेमिंग लुक देता है आपके पीसी को। तो गाइस इसके अंदर आपको 7 फैन लगा सकते हो, यानी कूलिंग की कोई टेंशन नहीं, और अच्छे से आपके मदरबोर्ड यहाँ पर असेंबल हो जाएगा। अच्छे से वायर मैनेजमेंट में वो काफ़ी अच्छे से हो जाएगा। यहाँ पर आपके जो PCI श्राउड दिया है आपके मदर प्रोसेस किसको बोल रहा हूँ गाइस, तो गाइस यहाँ पर PCI श्राउड दिया है आपके पावर सप्लाई के लिए। तो गाइस ये जो कैबिनेट है काफ़ी चीप आता है, बट बहुत बहुत औसम होने वाला है ये। हाँ गाइस, अगर आप इसमें अगर आपका बजट अगर थोड़ा सा ऊपर नीचे अगर आप करते हो, मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप यही सारे कंपोनेंट्स लो। आप आपके हिसाब से देख सकते हो कि आपको कौन सा चीज़ बहुत ज़्यादा बेटर मिल रही है इस प्राइस रेंज में, उसके आप हिसाब से एडजस्ट कर लेना। तो गाइस बात करते हैं हमारा
अगला जो प्रोडक्ट होने वाला है वो होने वाला है ऑब्वियसली हमारी SSD, से हम भूल गए थे। ये जो कि होने वाली है हमारी डिजिटल WD की तरफ से SN550। तो गाइस ये 256 GB की NVMe यूज़ की है। हाँ मेरे को पता है कम है, बट गाइस आप यहाँ पर हार्ड डिस्क गलती से भी यूज़ मत करना। आपका प्रोसेस पहले ही तो आपका जो PC है वो स्लो है, और भी ज़्यादा स्लो हो जाएगा, इसलिए हमने यहाँ पर बहुत सुपर फास्ट करने के लिए SSD का यूज़ किया है, जो कि NVMe है। 2400 MB पर सेकेंड ये रीड कर सकती है और 950 MB ये राइट कर सकती है। तो ये SSD इस बजट में काफ़ी अच्छी होने वाली है। तो गाइस बात करते हैं हमारे पीसी बिल्ड के मेन कंपोनेंट्स के बारे में, जो कि होने वाला है हमारा ग्राफिक कार्ड। गाइस ऑब्वियसली ये आने वाला है ASUS की तरफ से G4 GT710 2 GB का ग्राफिक कार्ड है गाइस। ये DDR5 टेक्नोलॉजी बेस है। इस प्राइस रेंज में आपको गाइस 4 GB का ग्राफिक कार्ड नहीं मिलता, अगर मिलता है भी तो DDR2 DDR3 टेक्नोलॉजी वाला होने वाला है। अगर मैं गाइस आपको बता दूं, DDR जो टेक्नोलॉजी है ना गाइस, ये डिपेंड करती है आपका प्रोसेसर कितना फास्ट होने वाला है, या आपका कोई भी प्रोडक्ट कितना फास्ट होने वाला है। तो गाइस इसके अंदर जो DDR5 यूज़ हो रहा है गाइस, ये बहुत ही औसम है इस प्राइस बजट में। तो गाइस ये ग्राफिक कार्ड में आप बेसिक सेटिंग में सारे गेम खेल पाओगे। अगर आप फ्यूचर में से अपग्रेड करते हो ना, तो आप इसमें GT5 भी खेल पाओगे। मैंने आपको शुरू में ही बताया था। तो गाइस यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं 8 GB रैम के, वो जो कि होने वाली है DDR4 टेक्नोलॉजी बेस्ड। इसकी जो फ्रीक्वेंसी है गाइस वो 3200 मेगाहर्ट्ज़ है, जिसका नाम है गाइस XPGA डाटा गेमिंग XD30। तो गाइस ये रैम काफ़ी बेसिक सी है और आपको अच्छी खासी है। 8 GB का रैम ही यूज़ किया गाइस। आप फ्यूचर में एक और 8 GB की स्टिक लेना है, जिससे आपका जो PC हो एकदम बूस्ट हो जाएगा। बट हाँ गाइस बी ऑनेस्ट बोलूँ ना, तो इस PC बिल्ड में 8 GB की जो रैम है वो काफ़ी इनफ है। गाइस अब बात करते हैं हमारे कंप्यूटर के दिल के बारे में, यानी कि सबको पावर कौन पहुंचाएगा। तो थर्मल टेक का TR2 सीरीज वाला जो आता है 80+ जो वाइड कैपेसिटी का 550 वोल्ट का हमारा पावर सप्लाई होने वाला है। इसमें आपको मिलते हैं, इसके अंदर गाइस आपको सारे जितने भी केबल्स हैं वो सारे मिल जाएंगे हमारे PC बिल्ड में जो हमको चाहिए। जैसे मदरबोर्ड के लिए मेन ATX 4+4 पिन का आपको CPU को जो पावर देते हैं गाइस, वो पिन मिल जाएगी आपको। SATA की 5 केबल मिल जाएगी। और हमारे जो फ्यूचर में अगर हमने ऐसा जो देखो इस PC बिल्ड में तो हम जो ग्राफिक कार्ड यूज़ कर रहे हैं ना गाइस, उसके अंदर तो हमें पावर सप्लाई देने की जरूरत नहीं है, वो मदरबोर्ड से ले लेगा। बट गाइस आप फ्यूचर में अगर बहुत अच्छा अगर आपको GT5 वगैरह खेलना है तो गाइस आप खरीदोगे, तो उसमें आप पावर सप्लाई देने के लिए आप इसके अंदर आपको मिल रही है केबल। गाइस ये था हमारा PC बिल्ड। सारे जो जितने प्रोडक्ट उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में, उनको चेकआउट कर लीजिएगा गाइस। वीडियो देखने के लिए थैंक्स। और हाँ गाइस जाते जाते एक सीक्रेट बताऊँ मेरा, मतलब सीक्रेट तो नहीं, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है गाइस। मेरे घर में ना बहुत सारे लोग रहते हैं, यानी कि अलग भिन्न भिन्न प्रकार के, एक इधर से आवाज़ कर रहा तो एक इधर से, इसलिए मुझे गाइस कट करके वीडियो बनाना पड़ती है, इसीलिए मेरे को दिक्कत आती है। मैंने रात में भी ट्राई किया, बट तुमको पता है गाइस बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। बट आपको बेस्ट मिल सके, बैकग्राउंड नॉइस एकदम जीरो हो सके, इसलिए तुम्हारा भाई बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है। तो देख लेना, तुम्हारे हिसाब से भाई को सपोर्ट कर देना यार। बाय, अपने और अपने को ख्याल रखना।